टमाटर, ये 2 टमाटर लिए हम लोग, ये साइज है टमाटर का, आप देख सकते हैं 2 टमाटर। उसके बाद ये अदरक के पीसेस हैं, इतने बड़े बड़े करीब हम लोग ने 3 साइज के लिए। उसके बाद थोड़े लहसुन, 1 नींबू, फिर ये मसाले हैं और ये प्याज है। ये हम लोग ने करीब 150 ग्राम प्याज लिए। अगर आप देखें तो 4 से 5 छोटी प्याज है। 1 चम्मच मिर्चा, लाल मिर्चा पिसा हुआ, 1 चम्मच गरम मसाला, 2 चम्मच धनिया पाउडर, 1 चम्मच नमक, हाफ टेबल स्पून हल्दी, 1 चम्मच खसखस और ये कोलमे में चिकन फ्राई करने के लिए कलर, 4 लौंग, 3 से 4 लौंग, 3 से 4 इलायची, बादाम, ज्यादा नहीं, 3 से 4 बादाम है, 3 से 4 तेज पत्ते। इधर हमारे पास ये केवड़ा है और ये 150 ग्राम दही है। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहे डालें चाहे ना डालें, लेकिन टेस्ट में बेस्ट है, आपके कोरमे के टेस्ट को और भी ज्यादा बढ़ा देती है। ये था हमारा मटेरियल चिकन कोरमा बनाने के लिए। ये जो चिकन कोरमा बनाने के लिए हम लोग ने प्याज ली थी, उसे बारीक काट के हम लोग ने फ्राई कर लिया है। इसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। जब तक कि हमारी चिकन के लिए प्याज फ्राई हो रही है, हम लोग अपने चिकन में हल्का सा फूड कलर लगा रहे हैं। ज्यादा नहीं फूड कलर लेना है। उसके बाद फिर उसको मिक्स कलर लगा लिया है हम लोग ने। अब इसमें नींबू डालेंगे। ये आधा नींबू है, हम लोग नींबू का जूस इसमें डाल देंगे। ये हम लोग जिसमें आधा नींबू डाल दिया है, इसको मिक्स कर लेंगे। हम लोग ने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। इधर आ जाते हैं डलेगा, हम लोग को गोल्डन ब्राउन ही चाहिए, तो इसको ज्यादा फ्राई नहीं, गोल्डन ब्राउन चाहिए। इसको इतना ब्लैक नहीं कर देंगे, वरना पता चला आप इसको रख के भूल जाएंगे, एकदम ब्लैक हो जाए। थोड़ी सा इसका कलर चेंज होने तक पकाएंगे, ताकि इसकी क्रंचीनेस आ जाए थोड़ा। और फिर जब इसको कोरमे में डालेंगे तो हमारे कोरमे का टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। जब तक कि हमारी प्याज फ्राई होती है, उसको गोल्डन ब्राउन होने तक, हम लोग तब तक के टमाटर काट लेते हैं। इसके ज्यादा छोटे पीसेस नहीं करने हम लोग को।
ये कट के रेडी हो गए हैं। अब हम लोग एक बार अपनी प्याज को देख लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारी प्याज हम लोग को जितनी चाहिए थी उतनी ही हो गई है। तब इसको बाहर निकाल लेते हैं। गैस को बंद कर देंगे ताकि हमारी प्याज जल ना जाए। कि आप देख सकते हैं हम लोग ने अपनी प्याज निकाल ली है और इसमें अभी भी ऑयल बचा हुआ है। तो इसमें जितना ऑयल बचा हैगा उतने में ही हम लोग चिकन जैसा कि आप देख सकते हैं हम लोग ने चिकन को फ्राई कर लिया है। मध्य आंच में फ्राई करा है, इसको 5 मिनट तक फ्राई कराएंगे। और इसको हल्का ही फ्राई करना है क्योंकि इसको कोलमी में डालेंगे तो ये वैसे ही इसको पकना है। इसको हल्का ही फ्राई करा है। इसको फ्राई करने में हम लोग को 5 मिनट लगे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इसको फ्राई करेंगे। जो हम लोग ने प्याज फ्राई करी थी उसमें हम लोग ने टमाटर काट के रखे थे वो डाल देंगे। उसके बाद जो लहसुन और अदरक रखा था हम लोग ने छील के वो डाल देंगे। खसखस और बादाम। अब इसको हम लोग ग्राइंड कर लेंगे। ज्यादा पतला नहीं करना है, इसको दरदरा होने तक इसको ग्राइंड करना है। तो आप जैसे कि देख सकते हैं हम लोग ने इसको ग्राइंड कर लिया है। अब इसको ऐसे ही रख देते हैं। अब अपना कोरमा बनाने की तैयारी करते हैं। ये जिस बर्तन में हम लोग को कोरमा बनाना है वो हम लोग ने मध्य आंच पे रख दिया है। अब इसमें हम लोग 3 कुप्पी तेल डालेंगे। छोटी वाली कुप्पी है 50 ml वाली, इसके नाम से 3 कुप्पी तेल। ये जिस बर्तन में हम लोग को कोरमा बनाना है वो हम लोग ने मध्य आंच पे रख दिया है। अब इसमें हम लोग 3 कुप्पी तेल डालेंगे। छोटी वाली कुप्पी है 50 ml वाली, इसके नाम से 3 कुप्पी तेल। हम लोग ने तेल डाल दिया है। तेल को गर्म होने देंगे। अब इसकी फ्लेम हाई कर देंगे चूल्हे की और तेल को गर्म होने देंगे। इलायची हम लोग डाल देते हैं। फ्लेम को एकदम मद्दा कर देंगे। उसके बाद फिर लौंग डालेंगे। हमारा जो तेज पत्ता है वो डाल देंगे और फिर जो हमने पेस्ट बनाया था प्याज का और सब चीजों का टमाटर का वो पेस्ट डाल देंगे। जल्दी
होते हैं फिर ध्यान से डालें। थोड़ा सा पानी ले लेंगे, आधा कप पानी लेना है, उसको डाल इसको मिक्स कर लेंगे। मिर्च डालेंगे, फ्लेम स्लो ही रहने देते हैं। हल्दी और नमक डाल देंगे, गलती से दोनों मिक्स हो गए हैं, हल्दी और नमक डाल देंगे। धनिया पाउडर डालेंगे, बस गरम मसाला हम लोग अभी नहीं डालेंगे, वो बाद में डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर हम लोग इसको भूनने देते हैं जब तक ये तेल ना छोड़ दे मसाला, तब तक इसको भूनेंगे और ध्यान रहे बीच बीच में चलाते रहेंगे ताकि नीचे से जले ना। ये मसाला हम लोग ने भूनने के लिए रखा था, बीच बीच में इसको चलाते गए, 5 से 7 मिनट हो चुके हैं। और जिस तेल में हम लोग ने चिकन फ्राई करा था वो तेल भी इसके अंदर ऐड कर, जिससे कि हमारा जो चिकन का सारा भी टेस्ट है वो जा नहीं पाएगा, कोरमे में एकदम अच्छे से आएगा। इसको थोड़ी सी देर और इसका मसाला सही से आप देख लीजिए, अभी भी थोड़ा कच्चा है, इसको थोड़ी सी देर और तेल तो छोड़ दिया है, पर अभी इसको थोड़ी देर और जैसा कि आप देख सकते हैं मसाला हमारा भुनने के करीब आ गया है, तो मसाला भुन रहा है, इसको 2 से 3 मिनट और भूनेंगे बस। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा तीरा निकल आया है और हमारे सालन का कलर भी कितना प्यारा आया है। जब हम लोग इसमें चिकन के पीसेस डालेंगे तो हमारा सालन एकदम खिल गया है। हमारा कोरमा बहुत ही टेस्टी लगेगा खाने में। आप चाहे तो दही डाल सकते हैं, चाहे ना डालें, बट अगर आप दही डालते हैं तो हमारे कोरमे का टेस्ट और भी एकदम उभर के आता है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं हमारा एकदम मसाला एकदम भुन चुका है। अब हम लोग इसमें चिकन ऐड करेंगे, हम लोग इसमें अपने चिकन के पीसेस ऐड करेंगे। चिकन ऐड कर लिया है, इसको अच्छे से मिक्स कर अब चिकन को हम लोग ने अच्छे से मिक्स कर लिया है। ऐसे 1 मिनट के लिए छोड़ देते हैं, पर ध्यान रहे कि हमारा चिकन जल ना जाए। अब हम लोग अपने चिकन में दही ऐड करेंगे। अगर आप मेरी बात माने तो दही जरूर ऐड करिए, क्योंकि कोरमे का असली टेस्ट दही से ही आता है। जब तक आप दही नहीं डालेंगे कोरमे का टेस्ट नहीं आता। हम
हम लोग ने इसमें 2 चम्मच दही डाली है। हम लोग को अपनी पूरी दही नहीं डालनी है अभी। गैस को हम लोग हाई फ्लेम पे कर देते हैं, जिसको थोड़ा सा भून लेते हैं और अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो हम लोग ने अब दही डाल दिया है। अब इसको तकरीबन 5 से 7 मिनट तक भूनेंगे। इस बात का ध्यान रखिए कि दही ज़्यादा ना हो, सिर्फ 2 चम्मच ही दही डालिए, वरना ज़्यादा दही डालने से हमारा सालन खट्टा भी हो सकता है। कुछ लोगों को फिर खट्टा सालन अच्छा लगता है, कुछ को नहीं अच्छा लगता है। आप चाहें तो इसे तंदूरी रोटी के साथ भी खा सकते हैं, चाहे रुमाली रोटी के साथ भी खा सकते हैं। दोनों में इसका टेस्ट उतना ही अच्छा आता है। मुझे तो वैसे तंदूरी रोटी ज़्यादा पसंद है। हम लोग इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसको चलाते रहेंगे ताकि हमारी जो मीट है, वो चिकन है, वो सालन में अच्छे से मिक्स हो जाए। अब इसको 5 से 7 मिनट तक भून लेते हैं। अच्छे से भूनना है। जितना हम लोग इसको अच्छे से भूनेंगे उतना ही हमारे सालन का टेस्ट अच्छा आएगा। आप देख सकते हैं कि हमारा कोरमा थोड़ा सा सालनदार है, क्योंकि हम लोग राइस खाते हैं ज़्यादा, तो इसको थोड़ा सा पतला ही रखते हैं। अगर आप चाहें तो इसको थोड़ा सा और भून के इसको गाढ़ा कर लें। वैसे हम लोग को पतला ही पसंद है। वैसे कोरमे का असली मतलब तो भुंजा हुआ ही होता है। उसको अच्छे से मसाले में मिक्स भुंजा हुआ ही कोरमा अच्छा लगता है, पर हम लोग थोड़ा सा पतला ही खाना पसंद करते हैं। पतला नहीं है, भुजा हुआ है एकदम। हटो ना जरा। गरम मसाला डालो। हम लोग इसे 1 से 2 मिनट और भूंजेंगे। एकदम परफेक्ट कोरमा हमारा बना है। अगर आप चाहें तो इसे पानी डाल के पतला कर सकते हैं। अभी हम लोग ने इसको पतला नहीं करा है, एकदम परफेक्ट कोरमा है। इसको 1 से 2 मिनट और भूनेंगे, फिर उसके बाद इसमें गरम मसाला और केवड़ा डाल देंगे। आप जैसे कि देख सकते हैं हमारा कोरमा एकदम भून के रेडी हो चुका है। अब हम लोग इसको थोड़ा सा पतला कर लेंगे, तो उसमें 1 चम्मच पानी डाल देंगे। ज़्यादा नहीं डालना है, वरना फिर वो एकदम ही पतला हो जाएगा। इसको मिक्स कर लेंगे। अभी भी आप देख सकते हैं काफ़ी, ये क्या बोले हम, पतला नहीं है, अभी भी काफ़ी थिक है। इसमें थोड़ा सा और पानी डाल देंगे, आधा चम्मच करीब पानी है ये। तो इसमें और टोटल हम लोग ने 1.5 चम्मच पानी डाला है। गैस को एकदम लो कर देंगे। और अब हम लोग इसमें गरम मसाला ऐड करेंगे। हम लोग ने पहले से गरम मसाला ऐड नहीं करा था, वरना फिर वो कोरमे के टेस्ट को एकदम खराब कर देता है। हम लोग ने अब गरम मसाला ऐड किया है। इसमें थोड़ा सा एकदम केवड़ा डालेंगे। अब हम लोग गैस को बंद कर देंगे। हम लोग ने इसे 1-2 मिनट तक ढक के रख दिया था। अब हमारा कोरमा सर्व करने के लिए एकदम रेडी है। ये हमारा कोरमा रेडी है।